الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما وقال تعالى في موضع آخر وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر أنه قال الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الہی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو دینداری دے الہی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو دینداری دے الہی نئی پود کو فضل بہاری دے بچا لے مومنہ کو اے خدا مغرب پرستی سے بچا لے مومنہ کو اے خدا مغرب پرستی سے بچا اس شمع کو باد فنا کی چیرہ دستی سے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے احسان ہے کہ اس نے ہمیں دین کی نسبت پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی۔ میری مائیں اور بہنیں آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کا نظام مرد عورت سے بنایا ہے، مرد کو بھی پیدا کیا اور عورت کو بھی پیدا کیا۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کسی کو بیٹے ہی بیٹے دیتا ہے، کسی کو بیٹیاں دیتا ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ اللہ نے جب بیٹے بیٹی دینے کا ذکر کیا تو سب سے پہلے بیٹیوں کا ذکر کیا، کہا یہب لمن یشاء اناثا، جس کو چاہتے اللہ تعالیٰ بیٹیاں ہی بیٹیاں دیتے ہیں، ویہب لمن یشاء الذکور، اور جس کو چاہتے ہیں بیٹے ہی بیٹے دیتے ہیں، اور یزوجہم ذکرانا واناثا، اور جس کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں لڑکے لڑکیاں مکس دیتے ہیں، ویجعل من یشاء عقیما، اور اللہ جس کو چاہتے ہیں بانج بنا دیتے، نہ بیٹا نہ بیٹی۔ یہاں میری مائیں بہنیں قابل غور بات یہ ہے کہ بیٹیوں کو پہلے بیان کیا، بیٹوں کا ذکر بعد میں کیا۔ علماء نے لکھا ہے، اس میں اشارہ ہے کہ بیٹیوں بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، اور بیٹے تو کبھی کبھی ماں باپ کے لیے درد سر بن جاتے ہیں، لیکن بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہے، ان کی تربیت کرنے میں اگرچہ پریشانی زیادہ ہے لیکن ثواب بھی بہت زیادہ ہے۔ عورتوں کے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگرچہ دونوں کے اندر، مرد اور عورت کے اندر فرق رکھا ہے۔ مثلا مرد اس کے چہرے پر داڑھی آتی ہے، عورت کے چہرے پر داڑھی نہیں آتی۔ جسمانی ساخت، باڈی کی حیثیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرق رکھا ہے، طاقت میں بھی فرق رکھا ہے، مرد کے اندر طاقت زیادہ رکھی ہے اور عورت کے اندر جسمانی طاقت کم۔ یہ اللہ تعالیٰ نے دونوں کی تخلیق الگ الگ کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اعمال کے اندر، نیکیوں کے اندر، روحانی منازل کو طے کرنے کے اندر مرد اور عورت کے درمیان کوئی فرق نہیں۔
यानी मैं मुझे कहने दीजिए, इस्लाम जेंडर इक्वलिटी का कायल नहीं है, यानी मुसावात मर्दो जन। ये मगरिब का जो नारा है कि मर्द अगर जॉब कर सकता है तो औरत क्यों नहीं, वो शमे खाना ना रहे बल्कि शमे वाफिल बन जाए, वो अगर जॉब कर सकता है तो औरत एयर होस्टेस क्यों नहीं बन सकती, औरत जॉब फैक्ट्री में क्यों नहीं कर सकती। इस्लाम जेंडर इक्वलिटी का कायल नहीं है, इस्लाम जस्टिस जेंडर का कायल है, यानी मर्द की मुनासिब जो काम है अल्लाह ताला ने वो दिए, औरत के मुनासिब जो काम थे वो अल्लाह ताला ने उनके ज़िम्मे रखे। मर्द के अंदर अल्लाह ने ताकत ज़्यादा रखी तो मर्द को बाहर के कामों का जिम्मेदार बनाया, कमाकर वो लाकर देगा। औरत के अंदर अल्लाह ताला ने घरेलू काम की सलाहियत रखी तो अल्लाह ताला ने उसको घरेलू काम की जिम्मेदारी दी। मैंने जो आयत पढ़ी उसमें अल्लाह ताला ने यही कहा, वकर नफी बुयूती को, औरतों को कहा जा रहा है तुम अपने घरों में रहो, गोया इशारा है तुम शमे महफिल नहीं बल्कि तुम शमे खाना हो, यानी तुम्हें घर के अंदर घर को घर बना। जिन लोगों ने, जिन कौमों ने इस खुदाई कानून की मुखालफत की, आज उनका फैमिली सिस्टम तबाह हो चुका। मैं बात कर रहा हूँ मगरबी वेस्टर्न कल्चर की, मगरबी तहजीब की। मगरबी तहजीब ने जब खुदा के इस कानून से की मुखालफत की तो उसका नतीजा ये हुआ कि फैमिली सिस्टम तबाह हो गया। जो घर में बीवी के पास जाने से मर्द को सुकून मिलता है, वो सुकून और बेसबाती में तब्दील हो गया, चैन और अजीब बात आपको मैं आपको बताता चलूँ, डिप्रेशन, ये एक अंग्रेजी वर्ड लेकिन उर्दू में आपको उसका कोई ठेठ मीनिंग नहीं मिलेगा, अरबी में नहीं मिलेगा, इसलिए कि वहाँ तो सुकून ही सुकून है। ये डिप्रेशन की बला तो आई वहाँ से, वेस्टर्न कल्चर से। अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें और इस्लाम में मर्द और औरत में कोई फ़र्क इस माना कर नहीं रखा गया कि अगर औरत मेहनत करना चाहे आमाल के एतबार से तो वो मर्द से आगे नहीं निकल सकती, आगे निकल सकती है। उलमा ने लिखा है मर्द को अगर एक नमाज पर 25 गुना सवाब चाहिए तो जमात के साथ मस्जिद में पढ़नी पड़ेगी नमाज तो उसको सवाब मिलेगा, और औरत घर में पढ़ती है अल्लाह उसको 25 गुना का सवाब घर में पढ़ने से देती है। मर्द नबी बन सकता है, औरत नबी नहीं बन सकती, लेकिन वलिया बन सकती है, सिद्दीका बन सकती है। कुरान ने हजरत ईसा इब्ने मरियम की वालिदा हजरत मरियम के बारे में कहा वउम्मुहु सिद्दीका, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हम खुद सिद्दीका कहते हैं, सब कुछ बन सकती है। मैंने जो आयत पढ़ी थी उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं वला ततमन्नो, तुम ऐसी चीज़ की तमन्ना मत करो, लालच मत करो, आरजू मत करो जिसके ज़रिए अल्लाह ने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी। असल में बाज़ सहाबिया ने ये तमन्ना जाहिर की थी कि काश हम भी मर्द होती तो हमें भी जिहाद में जाने की इजाज़त मिलती, क्योंकि औरतों को जिहाद में जाने की इजाज़त नहीं। अज़वाज मुतहरात से अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिहाद कुन्ना अल हज, तुम्हारा जिहाद हज है, हज में जो मशक्क़त बर्दाश्त करती हूँ यही तुम्हारा जिहाद है। तो बाज़ सहाबियात ने दरख्वास्त की थी कि हमें भी काश में मर्द होती, तो उस पर यह आयत नाजिल हुई और कहा गया कि तुम तमन्ना मत करो ऐसी चीज़ की जो तुम्हारे इख्तियार से बाहर। भाई कोई मर्द औरत नहीं बन सकता और कोई औरत मर्द नहीं बन सकता। हाँ लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तसबू, और मर्दों के लिए वही सवाब है जो वो अमल करेंगे और औरतों के लिए वही सवाब है जो वो अमल करें। वल निसा नसीबुम मिम्मा तसब, बल्कि एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं लाउजीउ अमल आमिल मिनकुम, तुम में से जो कोई अमल करने वाला होगा मर्द हो या औरत, मेल हो फीमेल हो, मैं उसके सवाब को ज़ाया नहीं करूँगा। तीसरी जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं मन आमिल सालिहम मिन ज़करिन अव उन्सा वह हुवा मुमिन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा, जो कोई अच्छे अमाल करेगा हम उसको दुनिया की ज़िंदगी में बेहतरीन लाइफ देंगे, बेहतरीन ज़िंदगी देंगे, हयातन तय्यिबा पाकीज़ा सुकून वाली ज़िंदगी अता करेंगे, मिन ज़करिन अव उन्सा, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, बशर्ते के वो मोमिन। और आखिरत में जो सवाब मिलना है वो तो मिलना ही। दोस्तों
पहले ज़माने की औरतों ने इस राज को पा लिया, इसलिए उन्होंने कभी ये कोशिश नहीं की कि दुनिया के बाब में हम मर्दों के शाना बशाना रहे। अगर वो खेत में काम करने जाते हैं तो हम भी खेत में काम करने के लिए, वो मजदूरी करते हैं तो हम भी, लेकिन उन्होंने आमाल के एतबार से इस बात की फिक्र की कि हम मर्दों से आगे निकल जाए। औरतों में अजीब जज्बा था। चुनांचे बुखारी शरीफ में रिवायत है, एक मरतबा एक सहाबी कुछ सहाबियात सहाबी औरतें हैं अल्लाह के रसूल की खिदमत में आई कि अल्लाह के रसूल हर वक्त आपकी मजलिस में और मर्द ही बैठे रहते हैं, हम औरतों का क्या, हमारे लिए एक दिन मुकर्रर कीजिए। मालूम हुआ औरतों की तालीम का एक दिन मुकर्रर होना चाहिए। इमाम बुखारी ने चैप्टर कायम किया इस पर, अलहदा दिन होना चाहिए जैसे संडे का दिन किसी दिन। तो अल्लाह के रसूल ने उनके लिए एक दिन मुकर्रर किया और उसमें आप उनके लिए वाज़ का अहतमाम फरमाते थे, उनके सामने तकरीर फरमाते। दिख रहे शौक, आज हमारे घर की औरतों का शौक क्या है? उसका शौक है मार्केट करना, उसका शौक है शॉपिंग करना, उनका शौक है चूड़ी, उनका शौक है कपड़े, उनका शौक है जूते, और वो भी मैचिंग, हर चीज़ मैचिंग होनी चाहिए। ये सहाबियात का शौक क्या था अंदाज़ा लगाइए। वो अल्लाह के रसूल से दरख्वास्त कर रही है कि आप हमारे लिए एक दिन मुकर्रर कीजिए। दोस्त मेरी माएँ और बहनें बहुत गौर से सुनिएगा, औरतों को अल्लाह ताला ने जो मकाम दिया है आपके लिए फ़ख्र का मकाम है औरतों के लिए, कि सबसे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाला कोई मर्द नहीं है, कोई औरत है, और उनका नाम है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला। आपके लिए फ़ख्र का मकाम है कि सबसे पहले अल्लाह के रास्ते में शहीद होने वाला कोई मर्द नहीं है, अल्लाह के रास्ते में सबसे पहले शहीद होने वाली एक औरत है जिनका नाम हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा है। अबू जहल ने उनके नाजुक मकाम पर बर्छी मारी थी और शहीद कर दिया था। ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी फजीलत का मौका है। मैंने हदीस पढ़ी थी, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अद्दुनिया कुल्लुहा मता व खैरु मताइद दुनिया अल-मरअतु सालिहा, दुनिया की सबसे बेहतरीन चीज़ नेक साले औरत है, नेक साले औरत। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को जो मकाम दिया है, इस्लाम ने जो मकाम दिया है, उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। दोस्तों मेरी माएँ और बहनें, ख़ास तौर पर ये बात इस्लाम के अलावा और किसी मज़हब किसी और कौम के यहाँ नहीं मिलेगी। आप तारीख इतिहास का मुताला करें, लोग कहते थे कि औरत दोजख की रखवाली है, अमन की दुश्मन है, और बाद सरफिने तो ये कहते थे कि मैं खुदा से इसलिए नाराज़ रहता हूँ कि उसने मेरी ज़िंदगी ख़राब करने के लिए औरत को क्यों पैदा किया। और मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह जिस माहौल में आए वहाँ लड़कियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, जिंदा गाड़ दिया जाता था। हदीस की किताबों में एक वाकया मिलता है, एक सहाबी आए और रोने लगे और कहने लगे अल्लाह के रसूल मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। पूछा क्या हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने वाकया सुनाया और फरमाया मैं बच्चियों से चिढ़ता था, मेरी बीवी के यहाँ जब बच्ची पैदा हुई तो उसने पड़ोस में किसी रिश्तेदार के यहाँ दे दी। वो बच्ची कभी कभी आती तो मैं पूछता किसकी है, तो वो कहती पड़ोस की है, तो मुझे अच्छा लगता उसके साथ। एक मुद्दत गुजर गई और वो बच्ची हमारे घर में आने जाने लगी और उसने जब देखा कि मैं मानूस हो चुका हूँ तो एक दिन उसने बतला दिया कि ये हमारी बच्ची। बस मेरे गुस्से का पारा हाई हो गया और मैंने किस उस बच्ची को बहाना बनाकर वो जंगल में लेकर गया और मैंने गड़ा खोदा और वो बच्ची पूछ रही थी कि आप ये क्या कर रहे हैं, क्यों खोद रहे हैं। मैंने उस बच्ची को उसके अंदर डाल दिया और बच्ची चिल्लाती रही कि मेरा क्या कसूर है। बस अल्लाह के रसूल मुझे रहम नहीं आया, जब ये वाकया बयान कर रहे थे आपकी आंखों से आंसू रो रहे, अल्लाह के रसूल रो रहे थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि आपके ज़माने में तसव्वुर कीजिए, औरतों को एक एक साल इद्दत में गुजारने पड़ते थे काली कोठरी में और उनको खाना अलग पीना अलग, हत्ता कि जब वो एक साल गुजर जाता तो उसको मैंगनी फेंकने का हुक्म होता, वो मैंगनी फेंकती उसके जिस्म में इतना जहरीलापन पैदा हो जाता था कि जब जानवर को लाया जाता था और उसके बदन से टच किया जाता था जहर की वजह से वो जानवर मर जाता।
वो परिंदा मर जाता था। ये था ज़माने जाहिलियत में औरतों के साथ सुलूक, जब मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, अल्लाह के रसूल ने माँ के हकूक़ बयान किए, फरमाया जन्नत तो माओं के कदमों के नीचे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी के हकूक़ बयान किए, फरमाया तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सुलूक करने वाला। ये नहीं कहा जो तहज्जुद बहुत पढ़ता हो, इशराक का पाबंद हो, अवाबीन पाबंदी के साथ पढ़ता हो, चिल्ला चार महीना लगाता हो, बल्कि फरमाया तुम में सबसे बेहतर वो है जो बीवी के साथ अच्छा सुलूक करने वाला हो, और मैं तुम में सबसे ज़्यादा अपनी बीवियों के साथ अच्छा सुलूक। बेटी के बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया सबसे अफजल सदका क्या है, आपने फरमाया तेरी बेटी उसको तलाक हो जाए, शौहर का इंतकाल हो जाए और वो तेरे घर वापस आए तो उस पर खर्च करे, ये सबसे अफजल सदका। अंदाज़ा लगाइए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को क्या मकाम दिया। बिल्कुल शायर ने बिल्कुल सही कहा है, वजूद जन से है तस्वीर कायनात में रंग। ये कायनात में जो रंग है ये औरत के वजूद से है। घर में जब औरत नहीं रहती तो आप अंदाज़ा लगाइए घर का शिराज़ा बिखर जाता है, घर में झाड़ू नहीं लगते हफ्तों हफ्तों, महीनों महीने पोछा नहीं लगता और घर का हाल तितर बितर हो जाता है। घर वाली ही घर को संभालती है, बहुत बड़ा मकाम है औरत का। जो बात मुझे समझानी है इस वक्त मेरी माएँ और बहनें गौर से सुनिएगा, इस्लाम ने जहाँ औरतों के कुछ हकूक़ दिए हैं वहाँ कुछ जिम्मेदारियाँ भी हैं, इसलिए कि ड्यूटीज़ और राइट्स ये दोनों साथ साथ चलते हैं। हम आजकल फ़कत अपने हकूक़ का मुतालबा करते हैं, मुझे अपना हक चाहिए, मुझे अपना हक चाहिए, लेकिन मेरी ड्यूटीज़ क्या है, मेरी जिम्मेदारियाँ क्या है, मेरे फ़राइज़ क्या हैं, उसकी हमें फ़िक्र नहीं होती। मेरी माएँ बहनें, मैंने सूरह अहज़ाब की आयत पढ़ी है, अल्लाह ताला ने उसमें हमारी माओं और बहनों की ड्यूटीज़ को बयान किया। क्या फरमाया, पहला नंबर पर फरमाया वकरना फी बुयूतिकुन, औरतें अपने घरों में रहें, बिला ज़रूरत घर से बाहर न निकले। आज मेरी माएँ और बहनें माफ़ कीजिएगा, मैं आपके वापी का हूँ, साफ साफ खरी खरी बात कहूँगा, उनको बाहर निकलने का इतना शौक़ है कि रोज़ाना बिला नागा बाज़ औरतें शॉपिंग के लिए निकल जाए, कुछ ख़रीदना हो या ना हो, लेकिन गुंजन पर जो बाज़ार है वहाँ हमारी माएँ और बहनें नज़र आती। कुरान कहता है वक़र नफ़ी बुयूती कुन, अपने घरों में रहो, घरों में रहो। अज़वाजे मुतहरात ने उसका नमूना बनकर बतलाया, हज़रते सौदा रदी अल्लाह ताला अन्हा, नाम सुना होगा आपने, हज़रते सौदा उम्मुल मोमिनीन रदी अल्लाह ताला अन्हा, वो अल्लाह के रसूल के साथ हज्जतुल वदा में गई थी और उसके बाद जब अल्लाह के रसूल का इंतकाल हुआ वो हज और उम्रे के लिए भी कभी नहीं निकली। रावी का बयान है वो घर के दरवाजे दहलीज के बाहर उन्होंने कदम नहीं रखा जब तक कि उनका जनाजा बाहर नहीं। अंदाज़ा लगाइए आखिर वो भी तो अपने अंदर कुछ जज्बात रखती होगी, चौचले रखती होगी। हमारी माएँ बहनें हर वक्त बाहर निकलती है। हदीस में है अलमरतु औरतुन इज़ा खरजत इस्तशरफ़ा शैतान, औरत जो है पर्दे की चीज़। आज ये मोबाइल है, औरतें बाज़ मरतबा ये औरतों के जहन में ये बतलाया जाता है कि पर्दा ये औरतों के लिए कैद, कैद नहीं है प्रोटेक्शन है, तहफ़ फराहम करता है पर्दा, इसलिए कि ये मोबाइल है। जो चीज़ जितनी कीमती होती है उसका कवर उतना ही कीमती होता है। आप देखते हैं फ्रीज है, हम उसके ऊपर कवर चढ़ाते हैं, गाड़ी है, गाड़ी के ऊपर हम कवर चढ़ाते हैं, मोबाइल है, मोबाइल के ऊपर हम कवर चढ़ाते हैं। तो कोई ये नहीं कहता कि मोबाइल की आज़ादी को सल्ब कर लेना है, बल्कि ये मोबाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, प्रोटेक्शन के लिए। बिल्कुल ये पर्दा जो है ना, पर्दा ये औरत के तहफ़्फ़ुज़ के। मैं क्या बयान करूँ, अल्लाह ताला ने आगे कहा वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, जैसे पहली ज़माने जाहिलियत में औरतें बन ठन कर बाहर निकलती थी, मुसलमान औरतों को कहा तुम बाहर मत।
इशारा है इस बात की जानिब कि एक जाहिलियत और आने वाली है, एक पहले गुजर चुकी और एक आने वाली है जिसमें बन ठन कर निकलेगी। आज वो देख रहे हैं, आज हया का जनाजा निकल गया। हमारी माएँ और बहनें जिनका असली जेवर हया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकुल दीन इन खुलुकुन व खुलुकुल हया अल इस्लाम। हर दीन के अंदर एक मखसूस कैरेक्टर होता है, जो उसकी शनाख्त होता है, जो उसकी पहचान होता है, आइडेंटिटी होता है। इस्लाम की हया, इस्लाम की आइडेंटिटी, इस्लाम की पहचान हया। इस्लाम से पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, उनके खिलाफ फिरौन ने पार्लियामेंट में कत्ल का मंसूबा बनाया। वो एक आदमी ने इत्तला दे दी, कुरान ने नकल किया है, मूसा अलैहिस्सलाम भाग निकले। जब मदियन के कुएं पर पहुंचे तो देखा एक दो नौजवान लड़कियां वो दूर से खड़ी है और सारे लोग अपने अपने मटके भरकर, गड़े भरकर जा रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा 20वें पारे में मा खतबुकुमा, तुम कोने में क्यों खड़ी हो? का ला नस्ली हत्ता युज़दिर रिहा, जब तक सब लोग अपने पानी मटके भर भर कर चले नहीं जाएंगे हम अपने घड़ों को नहीं भर सकती। व अबूना शेखुन कबीर, हमारे अब्बा बहुत बूढ़े। मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी भर कर दिया। फसकालहुमा सुम्मा तवल्ला इला दिल, और साये के नीचे अब जाकर बैठे और परवरदिगार से दुआ की रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, ए अल्लाह जो तू खैर नाजिल करे मैं उसका मोहताज हूँ। बेटियाँ जल्दी घर पहुँच गई, अब्बा शुएब अलैहिस्सलाम नाबीना है, बूढ़े हैं, पूछा जल्दी कैसे आ गई? तो उन्होंने वाकया सुनाया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो तो बहुत अच्छा आदमी मालूम होता है, उनको बुला कर लाओ। अब जो कुरान नकल कर रहा है, कुरान किस्से कहानी की किताब नहीं है, वही पार्ट्स ऑफ स्टोरी नकल करता है जिसमें हमारे लिए इबरत का कोई सामान होता है। कुरान ने नकल किया फजाअत हुए इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, उनमें से एक औरत चलते हुए आई हया के साथ। हया के उस जमाने में, वो उस जमाने की बात की जा रही है। मूसा अलैहिस्सलाम से बात की तो आस्तीन रखकर, मुफस्सरीन ने लिखा है ताकि चेहरा नजर ना आए। मूसा अलैहिस्सलाम आगे चल रहे हैं और पीछे चल रहे हैं। आज हमारी औरतों का क्या हाल है? अल्लाह हिफाजत फरमाए। बीच रास्ते में, भरे बाजार में, बीच रास्ते में ऐसे चलती है जैसे दोनों तरफ मर्द अलमान वल हफीज, निगाहों को पनाह मिलना मुश्किल हो जाए, निगाहों को पनाह मिलना मुश्किल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने में ऐलान किया औरतें बीच में न चले, तो रावी का बयान है, हदीस की किताबों में लिखा है कि औरतें इतना दीवार से अटकर और लगकर चलती थी कि कभी कभी दीवार के अंदर उनका कपड़ा फंस जाता। अब अंदाज़ा लगाइए मामला कहाँ से कहाँ पहुँच रहा है। हया, मैं एक बात कर रहा था हया। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से सवाल किया औरत के लिए सबसे अफजल चीज़ क्या है। हर माएँ बहनें यहाँ जो आई है ये मालूम करने के लिए सबसे अफजल अमल क्या है? क्या नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु दौड़े दौड़े घर गए और हजरत फातिमा से पूछा। हजरत फातिमा ने जो जवाब दिया है, मेरी माएँ बहनें यहाँ से अपने पल्ले बांध कर जाएँ, गिरा लगा कर जाएँ दिल पर कि इंशाअल्लाह उस पर अमल करेंगी, करेंगी इंशाअल्लाह। हजरत फातिमा ने जवाब दिया औरत के लिए सबसे अफजल अमल ये है कि कोई अजनबी मर्द उसको न देखे और वो किसी अजनबी मर्द को न देखे। हजरत अली ने आकर अल्लाह के रसूल को जवाब दिया, आपने पूछा किसने बतलाया? कहा फातिमा ने। फरमाया वो मेरे जिगर का टुकड़ा। जो हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा दो जहां के सरदार की बेटी है, क्या फरमा रही है? औरत के लिए सबसे अफजल ये है कि उसको कोई अजनबी मर्द न देखे और वो किसी अजनबी मर्द को न दे। वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वाकिमनस सलात, नंबर तीन नमाज कायम करें, नमाज कायम करें। आज हमारी माएँ बहनें नमाज से किस कदर दूर है, किस कदर दूर है, मुझे बतलाने की ज़रूरत नहीं। घंटों मार्केट में शॉपिंग करते हुए गुजर जाती है, असर की नमाज कज़ा होती है, मगरिब की नमाज कज़ा होती है, इशा के बाद घर पहुँचे, ये दो नमाजों का जिम्मेदार कौन? कौन? क्या ऐसी मार्केटिंग और शॉपिंग से कोई नफ़ा होगा जिसमें नमाजों को कज़ा किया जा? हमारे अंदाज़ा लगाइए हारून रशीद की
एक बेगम थी जिनका नाम था ज़ुबैदा, नाम आपने सुना हो, बांदी थी, बाद में वो उनके हरम में शामिल हो गई ज़ुबैदा। ज़ुबैदा के बारे में लिखा है कि मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा, ये वही ज़ुबैदा है, जिक्र आया तो बतला दूँ, जिनके घर में 100 खादिमाएँ थी, 100 नौकरानियाँ थी, लेकिन वो 100 के 100 हाफिज़ा थी, हाफिज़े कुरान थी, और महल में हर वक्त कुरान पढ़ने की आवाज़ गूंजती रहती। आज हमारी माओं बहनों का क्या हाल है, गाने की आवाज़ घरों से आती है, म्यूज़िक, जब वो कपड़ा इस्त्री करने बैठती है तो अलमान वल हफीज़, मुसलमान महल्लों का हाल ये है कि म्यूज़िक की आवाज़ ज़ोर ज़ोर से आती, पूरे महल्ले में सुनाई देती, क्यों, ताकि वो बोरिंग जो हो रहा है और वक्त नहीं कट रहा है, टाइम पास हो जाए, ज़ोर ज़ोर से म्यूज़िक। वो बादशाह की बीवी है और उन्होंने 100 खादिमाओं को रख रखा है, सब हाफिज़ कुरान, और वो कुरान की तिलावत कर। ज़ुबैदा के बहुत से कारनामे, बहुत से कारनामे, उसने एक नहर बनवाई थी, नहर आज भी नहर ज़ुबैदा के नाम से उसके खंडरात और निशानात मौजूद हैं। हाजी लोगों के फ़ायदे के लिए उसने नहर खुदवाई थी, 70,00,000 दीनार खर्च हुआ। जब उसके मैनेजर ने वो हिसाब पेश किया तो कहा, तरकनल हिसाब लियोमिल हिसाब, हमें इस हिसाब यहाँ नहीं करना है, हिसाब के दिन यानी क़यामत के दिन के लिए हमने उसको छोड़ दिया। वही ज़ुबैदा जब अज़ान की आवाज़ होती है फौरन अपने सर पर दुपट्टा ले लेती थी, मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा कि वो एक शानदार कुर्सी पर बैठी हुई, जैसे बादशाह की कुर्सी होती है, शानदार कुर्सी पर बैठी हुई है। पूछा क्या हुआ, कहा अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया। क्या, कौन सा अमल, कहा मैं अजान की आवाज़ सुनकर अपने सर पर दुपट्टा ले लेती थी, अल्लाह को मेरी अदा पसंद आई, अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ कर दिया। दोस्त, हमारी माएँ बहनें इबरत लें, अजान की आवाज़ कान में पड़े, सब कुछ छोड़ छाड़ कर पहले नंबर पर हमें जो काम करना है वो है नमाज की तैयारी। नमाज अव्वल वक्त में, काम को कह दो मुझे नमाज पढ़नी है, काम को नमाज से ये मत कहो कि मुझे काम करो। आज मेरी माँ और बहनों का हाल ये है कि वो सोचती पहले खाना पका लूँ, झाड़ू कर लूँ, बर्तन कर लूँ, और फिर गुसल करके आखिर में नमाज पढ़ूँ इत्मीनान से। अरे नमाज जो है वो तो अव्वल वक्त में अदा करनी चाहिए और हम उसको बाद में अदा करें। आगे अल्लाह ताला ने चौथा हुक्म दिया, वादीन ज़कात, ज़कात। मालूम हुआ इस्लाम औरत की मिल्कियत को भी तस्लीम करता है, ऐसा नहीं कि सब मर्द का है, औरत का अपना माल, जबी तो वो ज़कात देगी। वातीन ज़कात वातीन अल्लाह व रसूला, अल्लाह रसूल का कहना माने, अल्लाह रसूल का कहना माने। फिर आगे अल्लाह ताला ने मोमिन औरतों और मोमिन मर्दों की 10 सिफात का जिक्र किया है, काश मेरी माएँ और बहनें उसको पल्ले बांध दें, वो 10 क्वालिटीज़ हमें अपने अंदर पैदा करें, और क्या मिलेगा उस पर। अल्लाह ताला ने कहा, अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा, अल्लाह ताला मग़फ़िरत भी अता करेंगे और बहुत बड़ा सवाब अता करेंगे। उसके लिए 10 शर्तें, नंबर 1, पहली शर्त, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, इस्लाम, इस्लाम कहते किसको है, मेरी माएँ बहनें गौर से सुने, इस्लाम नाम है अल्लाह के हुक्म के आगे सिलेंडर हो जाए, अल्लाह का हुक्म आ गया, बात ख़त्म, बात ख़त्म। मैं मिसाल दूंगा एक खातून की जिनका नाम हज़रत हाजरा है। आप जानते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि वो अपने शीरखार दूध पीते बच्चे इस्माइल और अपनी बीवी हाजरा को बेआबो गया सरजमीन यानी मक्का में छोड़कर आए। आज जो मक्का में चहल पहल नज़र आती, उस वक्त जंगल था, जंगल, कोई अंधा नहीं, कोई बंदा नहीं, कोई कुछ नहीं, हत्ता कि एक इंसान हुआ नहीं रहता। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को छोड़कर जाने लगे तो बीवी ने पकड़ लिया और कहा, हमें कहाँ छोड़कर जा रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया, बीवी ने पूछा, अल्लाह का हुक्म है, जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ, पूछा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सर के इशारे से कहा हाँ, तो फरमाया, इधर ला यूज़ी आना, तब तो अल्लाह, हजरा का जवाब सुनिए, कुर्बान जाइए हजरत माँ हाजरा पर, क्या जवाब दिया, फरमाया, तब तो अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करे।
यह इस्लाम, अल्लाह का हुक्म आ गया, बे आबो गया सरजमीन में अकेले अपने शौहर को छोड़कर अपने बच्चे के साथ रहने के लिए तैयार। इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, दूसरी क्वालिटी बयान की, वल मुमिनीन वल मुमिनात, ईमान वाले, ईमान, ईमान नाम है बिलीव, मानने का, मानने का, अल्लाह को मानने का, अल्लाह का यकीन रखने का। कैसा यकीन, कैसा यकीन, हजरते मुझे हजरते उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहन का किस्सा याद आ रहा है, सुना होगा आपने। हजरते उमर मुसलमान नहीं हुए थे, एक मर्तबा सोचा कि चलो जाकर काम तमाम कर देता हूँ मोहम्मद का, ताकि न रहे बांस और न बजे बांसुरी, ये रोज़ रोज़ का झगड़ा है, तलवार लेकर चले। रास्ते में एक सहाबी की मुलाकात हो गई, पूछा उमर कहाँ, कहा आज मैं मोहम्मद का सर कलम करने जा रहा हूँ, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह। उन्होंने कहा पहले अपने बहन बहनोई की तो खबर लो, बहन का नाम था फातिमा बिनते खत्ताब, उमर इब्ने खत्ताब की बहन, और बहनोई का नाम था सईद इब्ने जैद इब्ने आमर इब्ने नुफैल। जब उन्होंने जाकर बहन का दरवाज़ा खटखटाया, अंदर से दरवाज़ा बंद था और कुरान पढ़ने की आवाज़ आ रही थी, और एक सहाबी खब्बाब इब्ने अरद कुरान पढ़ा रहे। उन्होंने जल्दी से खब्बाब को छुपा दिया और कुरान के जो औराक कागज़ थे उसको भी छुपा दिया। हज़रत उमर अंदर दाखिल हुए और हज़रत उमर ने कहा क्या पढ़े, बस हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बहनोई को मारना शुरू किया, मर्द थे, मर्द को मारना शुरू किया, बीच में बहन आ गई फातिमा, तो उनको ज़ोरदार तमाचा रसीद किया, ज़ोरदार तमाचा रसीद किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब बहन को मारा है तो बहन की गैरत ईमानी जाग उठी। शाहनामा इस्लाम में बहुत उम्दा नक्शा खींचा है हफीज़ जालंधरी ने, उसने कहा, बहन ने कहा उमर तू कुत्तों से हमारी बोटियां नुचवा ले, हमारा गोश उधेड़ दे, ईमान की दौलत मिल गई है, फिर नहीं सकते, फिर नहीं। आज हमारी माओ बहनों को ऐसे ईमान की ज़रूरत है, कितने हालात हम पर आ जाएं, लेकिन नहीं, ईमान की दौलत मिल गई है, किसी कीमत पर ईमान का सौदा नहीं किया जा सकता। आज वो दौर है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया था तारीख रात के टुकड़ों के मानिन, फितने पेश आने से पहले पहले अमाल कर लो, सुबह को आदमी मोमिन होगा शाम को काफिर होगा, शाम को मोमिन होगा सुबह को काफिर हो जाएगा, अपने दीन को दुनिया के मामूली साजो सामान के बस बेच। आज माफ़ कीजिएगा मुसलमान लड़कियां, मैं बात कर रहा हूँ पूरी दुनिया के एतबार से, वो एक मोबाइल हैंडसेट के लिए गैरों से शादी करने के लिए तैयार हो जाती, गैर अगर थोड़ा सा लालच देते हैं पैसे का, उनको घुमाने का पिलाने का ट्रिक देते हैं, तो हमारी लड़कियां वो गैरों के साथ शादी रचाने के लिए तैयार हो जाती। वो ये वो जुमला है, ये भी वो दीन हो अपना दीन, आज एक फूड पैकेट पर आदमी अपना दीन बेचने के लिए तैयार हो जाता, ये भी वो दीन हो बेहार अदीन मिन दुनिया तली। आज दोस्तों सबसे ज़्यादा सस्ती चीज़ ईमान हो चुकी, हम ये आहद करें कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन ईमान की दौलत का सौदा नहीं करें। कैसा ईमान था उम्मे सलमा का, उम्मे सलमा अपने शौहर अबू सलमा और बेटे सलमा के साथ हिजरत के लिए मक्का से मदीना जा रही। जब उम्मे सलमा के मैके वालों को पता चला तो वो अबू सलमा के पास आए, उनकी नकील पकड़ ली और कहा तुम हमारी बेटी को नहीं ले जा सकते, चुनांचे मेरे मैके वालों ने मुझे अपने पास रख लिया। जब अबू सलमा के ख़ानदान वालों को पता चला, ददियाल वालों को, तो उन्होंने बेटे को ले लिया कि हमारा बेटा हमारे पास। अब देखिए उम्मे सलमा अपने मैके में है, बेटा ददियाल में है, और शौहर अकेले मक्का मदीना की तरफ रवा दवा है, कुबा पहुंची। उम्मे सलमा कहती एक साल गुजर गया, पूरा दिन मैं रोती रहती, अंदाज़ा लगाइए कैसी कैसी कैसे हालात गुजरे होंगे, पूरा दिन मैं रोती रहती थी, किसी को रहम नहीं आया। एक दिन मेरे चचाजाद भाई को रहम आ गया, उसने कहा तुम इस बेचारी पर क्यों जुल्म करते हो, इसको छोड़ दो। जब उन्होंने मुझे छोड़ दिया तो मेरे ससुराल वालों ने मेरा बेटा भी दे दिया और हम अकेले मदीना पहुँचे। दोस्तों कितनी कुर्बानियों के बाद हमारी माएँ बहनें सुने, कितनी कुर्बानियों के बाद ये दीन हम तक पहुँचा, कितनी कुर्बानियों के बाद। मैं मिसाल देना चाहूँगा हजरत उम्मे सुलेम रजी अल्लाह ताला अन्हा, अनस इब्ने मालिक की वालिदा है, उनके शौहर का इंतकाल हो चुका,
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ہو گئے، ان کو پیغام نکاح آیا ابو طلحہ انصاری کی جانب سے۔ ابو طلحہ انصاری مدینہ میں سب سے زیادہ کھجور کے درخت ان کے پاس۔ آج کل کوئی ملٹی ملینر سے کوئی رشتہ آ جائے تو آدمی کالا بجھنگا پستہ قد کیسا بھی ہو آدمی تیار ہو جاتا ہے، پیسہ ہونا چاہیے، پیسہ، اندازہ لگائیے۔ ام سلیم کو پیغام نکاح آیا، پیشکش آئی ابو طلحہ انصاری کی جانب سے۔ ام سلیم نے کیا جواب دیا؟ کاش ہماری ماں اور بہنوں کے دلوں پر جا کر یہ بات دستک۔ فرمایا ابو طلحہ انصاری سے، تمہارے جیسے آدمی کا رشتہ رد نہیں کیا جا سکتا، لیکن تم تو بت کے پجاری ہو، مورتی پوجا کرتے ہو، میں تمہارے ساتھ نکاح کیسے کر سکتا؟ آج ایک موبائل ہینڈ سیٹ کے لیے تھوڑے سے پیسوں کے لالچ میں ہماری لڑکیاں غیروں کے ساتھ بھاگ۔ یہ ام سلیم کا واقعہ ان کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہونا چاہیے۔ فرمایا تم مشرک ہو، میں اللہ پر ایمان رکھنے والی، میرا تمہارے ساتھ نکاح کیسے ہو سکتا ہے؟ بس اگر تم اسلام قبول کر لو تو پھر مجھے کوئی مہر نہیں چاہیے، بلکہ تمہارا اسلام قبول کرنا ہی میرا مہر ہوگا۔ ابو طلحہ انصاری نے اسلام قبول کر لیا۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس سے بڑا اچھا مہر کس عورت کا ہو سکتا ہے؟ شوہر کے اسلام کو انہوں نے مہر کرایا۔ یہ ہمارے لیے رول ماڈل ہے۔ ہمارے رول ماڈل وہ ہیروئن نہیں ہے، وہ جن کو ہم ڈراموں میں اور فلموں میں دیکھتے ہیں وہ ہمارے لیے رول ماڈل نہیں ہے۔ ہمارے پاس ایمان کی دولت ہے، ایمان کی دولت، یہ دنیا کی سب سے بڑی قیمتی دولت۔ میرے پاس پیسہ نہ ہو، سامنے والے کے پاس پیسہ نہ ہو، خوبصورتی نہ ہو، لیکن ایمان کی دولت ہے۔ تو قرآن کہتا ہے وَلَعَبْدُ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ، ایک مومن بندہ مشرک بندے سے بدر جہاں ہزار لاکھ درجہ بہتر ہے، چاہے وہ تمہاری خوبصورتی کے اعتبار سے تمہیں کتنا ہی اچھا کیوں نہ لگے۔ آج خوبصورتی کے پیچھے بھاگتی، خوبصورتی کے پیچھے ہماری نوجوان لڑکیاں، نوجوان نسل خوبصورتی کے پیچھے، پیسے کے پیچھے بھاگتی ہے۔ میرے اور آپ کے آقا جناب محمد الرسول اللہ نے فرمایا تھا تنکح المرأة لأربع، نکاح چار بنیاد پر کیا جاتا ہے، لمالیہ، مال کی بنیاد پر، پیسہ دیکھ کر، آج کل پیسہ دیکھا جاتا ہے، ولی جمالیہ خوبصورتی کی بنیاد پر، ولی حسبیہ اسٹیٹس اور خاندان کو دیکھ کر، ولی دینیہ اور دین کو دیکھ کر۔ ایک مرتبہ عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، جن کے والد مبارک ایک آقا کے یہاں باغ میں کام کرتے، وہ آقا کی بیٹی کے لیے بہت سارے رشتے آئے، حتیٰ کہ بادشاہوں کے یہاں سے بیٹے آئے، رشتے آئے، لیکن انہوں نے نکاح نہیں کرایا۔ اپنے غلام سے پوچھا کہ کس سے نکاح کرانا چاہیے، تو انہوں نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمایا جیوس یہود نکاح کرتے ہیں مال کی بنیاد پر، چونکہ وہ مال کے پجاری ہے، پوری دنیا کے مالوں پر آج ان کا قبضہ ہے، جیوس اور یہودیوں کا، کہ یہودی لوگ نکاح کرتے ہیں مال کی بنیاد پر۔ آج اگر ہم مال کو دیکھ رہے ہیں تو ہماری روش یہودیوں کے طرز، اور نصارہ کرسچن نکاح کرتے ہیں خوبصورتی کی بنیاد پر، وہ گوری چمڑی دیکھتے ہیں، وہ کالے سے نکاح نہیں کرتے۔ اور فرمایا مشرکی مکہ کے جو مشرک تھے، کفار، وہ نکاح کرتے تھے حسب نسب، اسٹیٹس کو دیکھ کر، خاندان کو دیکھ کر۔ اور کہا اس امت کے نیک لوگ نکاح کرتے ہیں دینداری کو بنیاد بنا کر۔ بس آقا نے ٹھان لی کہ اپنی بیٹی کا نکاح کرانا ہے، تو مبارک سے دینداری کو بنیاد بنا کر نکاح کرایا۔ عبداللہ ابن مبارک جیسا بزرگ اللہ تعالیٰ نے اولاد کی شکل میں ان کو دیا۔ جب بھی دینداری کو بنیاد بنا کر، میری مائیں بہنیں خاص طور پر دینداری کو بنیاد بنا کر نکاح کریں، اللہ تعالیٰ کیسا نوازیں گے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، اندازہ نہیں لگا سکتے۔ میں ابھی ماضی قریب کا قصہ بیان کرتا ہوں۔ کاندھلا میں مولانا الیاس صاحب، جو بانی دعوت و تبلیغ، جن کا نام ہم سنتے ہیں، مولانا الیاس صاحب کاندھلوی، ان کی نانی تھی، ان کا نام تھا امت الرحمان۔ کیا نام تھا؟
अमतुर रहमान उनका नाम था, मशहूर थी बी अम्मी, बी अम्मी, बी अम्मी, हर छोटा बड़ा उनको, उनके वालिद थे मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह। मैं उनके मज़ार पर गया हूँ अभी रमज़ान से पहले। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांदलवी ने उनको बैत कर लिया था, बाप ने बेटी को, और बचपन में ही वो घर के कोने में एहतिकाफ में बैठती थी। कुछ मामूलात बतला दिए थे वो पढ़ने के, वो पढ़ती थी। और नमाज कैसी पढ़ती थी, नमाज मौलाना इलियास साहब खुद अपनी नानी के बारे में कहते हैं कि मैंने नानी की नमाज देखी है और मौलाना रशीद अहमद गंगोही की नमाज देखी है, नानी जैसी कोई नमाज नहीं पढ़ता सिवाय मौलाना रशीद अहमद गंगोही। उनका पूरा दिन नमाज और दीन की फिक्र में जाता था। फजर की नमाज के बाद इशराक तक जिक्र करते, इशराक की नमाज पढ़ते पढ़ते चाश का वक्त हो जाता था, चाश की नमाज पढ़ती थी और फिर थोड़ी देर खाना खाकर लेट जाती थी, जहर की नमाज पढ़ती थी, जहर की सुन्नतों से जब फारिग होती थी तो असर का वक्त करीब हो जाता था, असर की नमाज पढ़कर जिक्र अजकार करती थी और मगरिब की नमाज पढ़ती थी, मगरिब के बाद अवाबीन पढ़ते पढ़ते ईशा हो जाती थी और ईशा के बाद खाना खाकर सो जाती। पूरा दिन। एक मर्तबा कांदला यूपी के अंदर एक मशहूर गांव है, देहात है, अब तो वो कस्बा और टाउन बन चुका है, वहां भी जाना हुआ, कांदला। कांदला में एक मर्तबा एक बारात आई, उसमें मौलाना इस्माइल साहब झुंझाना के रहने वाले वो बारात के साथ आए। बी अम्मा को पता चला तो उन्होंने ठान ली कि मुझे अपनी बड़ी बेटी का निकाह इनसे करा, हालांकि उम्र में बहुत छोटी थी और मौलाना इस्माइल साहब बहुत बड़े थे, लेकिन उन्होंने ताड़ लिया था कि ये बहुत नेक, क्योंकि उनको ये अंदेशा हो चला था कि मेरे ख़ानदान से दीन ख़त्म होता जा रहा है तो मुझे दीनदारी की बुनियाद पर निकाह कराना है। उन्होंने दीनदारी को बुनियाद पर निकाह कराया तो आप जानते हैं क्या हुआ, अल्लाह ने मौलाना इलियास साहब जैसा बेटा इनायत करवाया, जिसने जिनकी दावत और तबलीग ने पूरी दुनिया में धूम मचा दी। मौलाना यहिया कांदलवी जैसा बेटा इनायत फरमाया। और वो जो उनकी वालिदा थी, यानी मौलाना इलियास साहब की वालिदा, उनका नाम था बी सफ़िया। उनके हालात आपको सुनाऊं, मेरी माएँ बहनें गौर से सुनिएगा, बी सफ़िया उन्होंने कब कुरान हिफ्ज़ किया। आजकल हमारी माएँ बहनें हिफ्ज़ नहीं करती, वो कहती हमें टाइम नहीं मिलता, मोबाइल से फुर्सत हो तो टाइम मिले, टाइम नहीं मिलता। उन्होंने उस वक्त हिफ्ज़े कुरान किया जब मौलाना यहिया साहब दूध पीते बच्चे थे, दूध पी रहे थे, उन्होंने दूध पिलाने के वक्त उनको वो खुद हाफिज़े कुरान बने। आज मेरी माएँ बहनें दूध पिलाती बच्चों को फिल्में देखकर और सीरियल देखकर, तो बच्चों के अंदर बुरे असरात आएंगे नहीं तो क्या होगा। पहले ज़माने की औरतें वुजू करके दूध पिलाती थी तो बच्चा नेक साले वक्त का कुतुब गौस और अब्दाल होता था। आज मेरी माएँ बहनें फिल्में देखकर और क्या कहते हैं सीरियल देखकर दूध पिलाती है तो बच्चों के अंदर बगावत के जज्बात पैदा। अल्लाह हमारी माओ बहनों को सही अकल नसीब फरमाए। बहरहाल मैं ये कह रहा था बी सफ़िया उनका मामूल क्या था, रमज़ान में रोज़ाना सारे कामकाज के साथ, ये पहले ज़माने में स्टोव नहीं था, वो चूल्हा नहीं था कि फ़ौरन खाना पक गया, और वो क्या कहते हैं हमारे यहाँ जो किचन का सिस्टम होता है, किचन का सिस्टम नहीं, बाहर पकाना पड़ता था, लकड़ियाँ जमा करनी पड़ती थी, आग जलानी पड़ती थी, खाना पकाना पड़ता था, सारे कामकाज के साथ रमज़ान में रोज़ाना 40 पारे पढ़ने का मामला। और रमज़ान के अलावा एक मंजिल, एक कुरान में 7 मंजिलें हैं, रोज़ाना एक मंजिल पढ़ने का मामूल था। और आपको अंदाज़ा बताऊं मामूलात उनके कैसे थे, मैंने उनके मामूलात कुछ नोट किए हैं। 5000 मर्तबा रोज़ाना इसमें आज़म अल्लाह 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 5000 मर्तबा पढ़ती थी, 5000 मर्तबा रोज़ाना दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5000 मर्तबा, ला इलाहा इल्लल्लाह 1200 मर्तबा, अल्लाहु अकबर 200 मर्तबा, इस्तिग़फ़ार 500 मर्तबा, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 100 मर्तबा, रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर 100 मर्तबा, रब्बी इन्नी मस्सनी अद्दुर्र व अंता अरहमुर राहिमीन 100 मर्तबा, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन 100 मर्तबा। उलमा ने लिखा है, बल्कि मौलाना ज़करिया साहब ने लिखा है 16000 से ज़्यादा की तादाद बनती है रोज़ाना के मामूलात।
कामकाज के साथ, और हमें शिकवा है कि हमें टाइम नहीं मिलता, हमें टाइम नहीं मिलता। वक्त रबड़ के मानिंद है, जितना खींचोगे उतना वो फैलता चला जाएगा। मेरी माएँ बहनें आहत करें, वो मौलाना जब दीनदारी की बुनियाद पर निकाह कराया जाता है तो फिर अल्लाह ताला मौलाना इलियास साहब पैदा करते हैं। मैं वक्त हुआ चला जा रहा है, टाइम कम है, मैं आखिर में अपनी माँ और बहनों से दरख्वास्त करूँगा, सबसे पहले कल चंद काम करने का आज अहद करें। करती हैं इंशाल्लाह। नंबर एक, सबसे पहले अल्लाह की ज़ात पर हो, अल्लाह की ज़ात से होने का यकीन हमें बढ़ा। करने वाली ज़ात अल्लाह की है, किसी के करने से कुछ नहीं होता। अपने बच्चों का यकीन बनाने, खुद भी यकीन पैदा करें और बच्चों को। इस पर मैं एक वाकया सुनाने की कोशिश करूँगा। मारूफ करखी नाम, बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुजरे मारूफ करखी के नाम से, उनकी वालिदा ने उनका यकीन बनाने के लिए ये किया था कि जब बच्चा मदरसे से आता था तो वो खाना मांगता था, अम्मी भूख लगी भूख लगी, तो वो क्या करती थी, कहती थी बेटा रोज़े देने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, वो हमें भी रोज़े देता है तुम्हें भी रोज़ी देता है, ऐसा करो तुम वुज़ू करो और दो रकात पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगो। बच्चा भूख से निढाल होता था, वुज़ू करके दो रकात पढ़ता था, अल्लाह से मांगता था, माँ उसके आने से पहले अलमारी के अंदर खाना पका कर रख दे, फिर माँ कहती तलाश करो, वो खाना मिल जाता था खा ले। इत्तेफाक से माँ एक दिन किसी तकरीब में गई हुई और उसने सोचा था कि मैं उससे पहले आ जाऊंगी, लेकिन तकरीब में देर हो गई और बच्चा घर पर आ गया। बच्चा आ गया, अब माँ की तो होश उड़ गए कि मैंने इतने दिनों से यकीन बनाने की कोशिश की, आज मेरे बच्चे का यकीन अल्लाह पर से हट जाएगा। उन्होंने रास्ते में चलते हुए अल्लाह से दुआ मांगी, ए अल्लाह मेरे बच्चे के यकीन की हिफाजत कर लेना, ए अल्लाह मेरे बच्चे के यकीन की हिफाजत कर लेना। लिखा है उलमा ने, बच्चा घर पहुंचती तो देखा बच्चा इत्मीनान से सोया हुआ है। जब बच्चा जागता है तो माँ पूछती बेटा तुमने खाना खाया, बेटा जवाब देता है अम्मी आज खाने में जो मज़ा आया है वो खाने में मज़ा कभी नहीं आया। जब बंदा बंदी अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखती है और अपने बच्चे का यकीन बनाना चाहती है, अल्लाह गैब से रोज़ी का इंतज़ाम कर। मेरी माएँ बहनें सबसे पहले करने का काम यह है, अल्लाह की ज़ात से होने का यकीन अपने अंदर पैदा करें और अपने बच्चे बच्चियों के अंदर यकीन। माँ की गोद पहला मदरसा है, याद रखिए सार नब मर्द औरत नबी नहीं बन सकती लेकिन नबी की माँ होती है। हजरत मरियम नबिया नहीं है लेकिन हजरत ईसा की वालिदा है। बहुत बड़े शर्फ की बात, जितने औलिया अल्लाह गुजरे हैं उनकी माओं ने उनकी अजीब व गरीब तरबियत की, अजीब व गरीब तरबियत की। दूसरा काम करने का ये है कि हमारी माएँ और बहनें मोबाइल के लिए अपना टाइम फिक्स कर, उस टाइम के अलावा मोबाइल नहीं देखना। ख़ास तौर पर जब बच्चे हमारे साथ घर में मौजूद हो, खाने के वक्त सोने के वक्त, तो बच्चों को इस्लामी किस्से सुनाएं, सच्ची कहानियाँ। एक था राजा और एक थी रानी और एक राजशेख था और ये, और झूठी कहानियाँ ना सुनाएं, सच्चे किस्से सुनाएं, उससे बच्चों के अंदर यकीन में इजाफा हो और झूठ ना बोले। एक मरतबा अल्लाह के रसूल बैठे हुए थे, एक अंसारी औरत बैठी हुई थी, उन्होंने बच्चे को कहा इधर आओ मैं तुम्हें कुछ दूँ। आपने पूछा क्या देने का इरादा किया, कहा खजूर देने। आपने फरमाया अगर तुम कुछ न देती एक झूठ तुम्हारे नामे आमाल में लिखा जाए। और आज हमारी माएँ बहनें अपने बच्चों को झूठ बोलती, इधर आओ मैं तुम्हें दूँ, और वो जब जाता है तो बच्चों का यकीन ख़राब करने में हमारी माएँ बहनें। नंबर तीन, बच्चों को भौवा से न डरा। आज हमारी माएँ बहनें बच्चों को डराती, भौवा आ जाएगा, भूत आ जाएगा, राक्षस। अल्लाह से डराएं, अगर हम अपने बच्चों को अल्लाह से डराएंगे वो ज़िंदगी के हर मोड़ पर अल्लाह से डरने वाला बनेगा, और अगर हमने अल्लाह से नहीं डराया तो वो हर एक से डरने वाला बनेगा, अल्लाह से नहीं डरेगा। तीसरा करने का काम ये है कि मेरी माएँ बहनें आहद करें, कुछ भी हो जाए हम अपनी बच्चियों का निकाह, अपनी बच्चियों का निकाह, और बच्चियाँ भी आहद करें, हम अपना निकाह दीनदारी की बुनियाद पर करेंगे। मुसलमान कितना ही गरीब क्यों ना हो, काला बुझूंगा ही क्यों ना हो, लेकिन ईमान की दौलत होगी उसी से हम अपना रिश्ता जोड़ेंगे। माल को बुनियाद नहीं बनाएंगे, स्टेटस को बुनियाद नहीं बनाएंगे, बुनियाद बनाएंगे तो दीनदारी को इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसके नताइज मुरत्तब करें। चौथा काम करने का ये है कि दुआ मांगने की खुद भी आदत डालें
आज हमारी माँ और बहनों से दुआ मांगने महीनों महीनों गुजर जाते हैं, अल्लाह से मांगने की नौबत नहीं आती। अल्लाह से मांगने की आदत डालें, कदम कदम पर अल्लाह ताला से मांगे। और पांचवा काम यह है, जैसे ही अजान हो फौरन सब कुछ काम छोड़ छाड़ कर वो नमाज की तैयारी करें, मुसल्ले पर आए, नमाज पढ़ें, नमाज का अहतमाम करें। और छठी चीज़ यह है कि कुरान की तिलावत का अहतमाम। कुरान की तिलावत अगर आप कर सकती हैं तो हाफिज कुरान बने। आज फिलिस्तीन गज़ा जहाँ यहूदी लोग मुसलमानों पर जुल्म कर रहे हैं, वहाँ 10 साल की बच्ची भी हाफिज कुरान हो रही है और 80 साल की बुढ़िया वो भी हाफिज कुरान बन रही है। उन्होंने कुरान को सीने से लगा रखा है, इसलिए दुश्मन के सामने घुटने टेकने पर वो कभी मजबूर नहीं। अल्लाह हमें वो दिन न दिखाए, इस मुल्क में अल्लाह अमन व शांति कायम रखे, इस मुल्क को खूब तरक्की दे। हम इस मुल्क की अमन व शांति चाहते हैं, इस मुल्क की तरक्की चाहते हैं। अल्लाह हमारी माओं और बहनों की इस्मत की हिफाजत करे। इज्जत और आबरू ये सबसे बड़ी चीज़। इस मुल्क ने वो दौर देखा है जब तकसीम हिंद हुई थी, हिंदुस्तान पाकिस्तान की तकसीम हुई थी, उस वक्त फसादात फूट पड़े थे, बहुत से सिख और बहुत से हिंदू मुसलमान इलाकों पर हमला करते थे, औरतों की इज्जत लूटते थे। उस मौके पर हमारी माओ बहनों ने अपनी इज्जत की हिफाजत की है। वाकयात पढ़िए तो रोना आता है। औरतों ने जिंदा अपने बच्चों के साथ कुएं में छलांग लगा दी, लेकिन इज्जत पर हर्फ आए वो उनको गवारा नहीं। इज्जत बहुत बड़ी चीज है। अल्लाह ताला हमारी माँ और बहनों की इज्जत और नामूस की हिफाजत फरमाए। ये चंद बातें मैंने इस उम्मीद पर जिक्र की हैं, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कुछ मुफीद बातें अल्लाह ने कहलवा दी हो, जो गलती हो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, और जो अगर मुफीद बातें हों तो अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरी जितनी माएँ मैं बहनें आई हैं बहुत मुबारकबादी के काबिल। आज किसी के पास टाइम नहीं है, अपना सब कुछ काम दिन भर काम करती है और ये सोने और आराम का वक्त होता है उसको कुर्बान करके यहाँ आई है। अल्लाह आपकी कुर्बानियों को ज़ाया नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। इस जमा होने के नतीजे में अल्लाह ताला आपको अपनी महब्बत नसीब फरमाएंगे। इन्हीं दुआओं के साथ अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह। اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اے مولائے کریم تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے احسان ہے کہ تو نے ہمیں یہاں مل بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی اے مولا دین کی نسبت پر جمع فرمایا ہے اے اللہ اس نسبت کی لاج رکھ کر اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے اے اللہ ہم پر رحم فرما دے اے اللہ کسی زمانے میں تہجد کے فوت ہونے پر رویا کرتے تھے آج تو ایمان کے لالے پڑے ہیں اے مولا عزتوں کو نیلام کیا جا رہا ہے اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما اے اللہ ایمان پر جمنے جمانے والا بنا دے اے اللہ ہماری ماں اور بہنوں کو اے اللہ مردوں کو بوڑھوں کو بچوں کو تیری ذات سے ہونے کا یقین عطا فرما دے اے اللہ کسی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا دشمن بال بیکار نہیں کر سکتا اے مولا اگر تو حفاظت کرنا چاہے اے مولا کوئی بال بیکار نہیں کر سکتا یہ یقین ہم سب کو دولت یہ یقین کی دولت ہم سب کو نصیب فرما دے اے اللہ تیرے علاوہ سے نہ ہونے کا یقین ہمارے دل و دماغ میں بٹھا دے اے مولا مسلمان ہونے کے ناطے جو ہم پر فرائض ہیں ڈیوٹیز ہیں ان کو کما حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ دینداری کو ترجیح دینے والا بنا بددینی سے اللہ ہماری حفاظت فرما اے اللہ گھر کا نظام چوپٹ ہونے سے بچا لے اے اللہ گھر کو جنت کا نمونہ بنا دے اے اللہ جن کی ازدواجی زندگیاں تلخیوں کا شکار ہے میاں بیوی جھگڑے کرتے ہیں اے مولا ان کی ازدواجی زندگی کی تلخیوں کو دور فرما کر اے مولا ان کو حقیقی خوشگوار ازدواجی زندگی عطا فرما اے اللہ جتنی لڑکیاں بن بیاہی بیٹھی ہیں ماں باپ کی نیندیں حرام ہیں اے مولا دلوں اے اللہ جوڑے تو لگاتا ہے جوڑے آسمان پر بنتے ہیں اے مولا اے کریم نیک صالح جوڑا عطا فرما شادی خانہ آبادی کا انتظام فرما شریعت اور سنت کے مطابق شادی کرنے سے تو شادی کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ فضول خرچیوں اور رسوم و رواج کا اتباع کرنے سے اے اللہ ہمارے پورے معاشرے کی حفاظت فرما ہمارے معاشرے
को रुसूम और रिवाज की जकड़बंदियों से नजात अता फरमा। ए मौलाए करीम, ए अल्लाह अपनी औलाद की बेहतरीन तरबियत करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह कयामत के दिन ए मौला जैसे चरवाहे से उसकी बकरियों के बारे में सवाल होता है, एक बकरी भी अगर गायब हो जाती है ड्राइवर से तो आका उससे बासपुरस करता है, पूछता है ए अल्लाह अगर हमारे नौजवान बच्चे बच्चियां ए अल्लाह गैरों के हत्थे चढ़ गए, ए अल्लाह कयामत के दिन नबी को क्या मुंह दिखाएंगे, ए अल्लाह तेरे दरबार में क्या जवाब देंगे। अपने औलाद की बेहतरीन तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, दीनी तालीम का नज्म करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह मुस्लिम माशरे में अच्छे डॉक्टर अच्छी डॉक्टरनिया नसीब फरमा। ए अल्लाह हमें मुस्लिम डॉक्टरों और डॉक्टरनियों की भी ज़रूरत है। ए मौला अच्छे ए मौलाए करीम अच्छे एम्प्लॉय की भी ज़रूरत है। ए मौला मुसलमानों को सुरखरू फरमा, तरक्की नसीब फरमा, दीनी दुनियावी हर एतबार से तरक्की नसीब फरमा। ए मौला हिजाब को हमें अपना फख्र समझने की तौफीक अता फरमा, हमारी इन बच्चियों में ए अल्लाह मुस्कान खान की मिसालें पैदा फरमा दे। ए अल्लाह जैसे मुस्कान खान ने ए मौला अल्लाह लुटेरों के मजमे में अल्लाह हिजाब का और इस्लाम का नारा लगाया था, हमें हिजाब पर फख्र नसीब फरमा। हिजाब को पर्दे को ए मौला तरक्की में रुकावट समझने से अल्लाह ऐसी जहनीत से हमारी हिफाजत फरमा दे। ए मौला मुस्लिम माशरे को खड़ा कर दे, ए मौला मुस्लिम माशरे को खड़ा कर दे। ए मौला करीम ए मौला अच्छे अखलाक और मैनर्स नसीब फरमा दे, अल्लाह गंदगी को दूर फरमा दे, मुस्लिम महल्ले में सफाई सुथराई का निज़ाम हो ऐसी शक्लें और सूरतें जारी फरमा दे। ए अल्लाह गंदी आदतों से ए अल्लाह गंदे लोगों से गंदी बातों से गंदे कामों से गंदी निगाहों से गंदे दिल से ए अल्लाह हमारी और हमारे बीवी बच्चों की वालदैन की रिश्तेदारों की बहन भाइयों की खानदान वालों की पूरी बस्ती की हिफाजत फरमा, पूरी मुल्लत की हिफाजत फरमा दे। ए अल्लाह तू जैसा बंदा बनाना चाहता है, जैसी बंदी बनाना चाहता है वैसा बंदा बंदी बना दे। ए अल्लाह अपने महबूब मुकर्रब बंदों बंदियों में शामिल फरमा दे। ए अल्लाह ये जितनी बंदियां यहाँ आई हुई है ए अल्लाह इनके आने को बे इंतहा कबूल फरमा, इन्हें अपनी महब्बत का जाम पिला दे। ए अल्लाह इन्हें अपनी महब्बत नसीब फरमा दे। ए अल्लाह इनसे राजी हो जा। ए मौला हमें मांगना नहीं आता तुझे देना आता है। ए अल्लाह हमारी नौजवान बच्चियां गैरों के साथ भाग रही है, ए मौलाए करीम ए अल्लाह उनको वापस अपने वालिदैन के घर पहुंचने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हमारी नौजवान बच्चियों को ए मौला कागज के बर्तनों की तरह ए मौला यूज एंड थ्रो का मामला किया जाता है, ए मौला हमारी नौजवान बच्चियों को सही समझ अता फरमा, काले जादू से ए मौला ऊपरी असर से ए अल्लाह हिफाजत फरमा। ए मौला राजी हो जा, हमारी दुआओं को जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सत्ते तुफैल में कबूल फरमा, जो मांगा वो भी अता फरमा, मांगने से रह गया अल्लाह उससे अच्छा और बेहतर नसीब फरमा, मांगने में जो गलती और कोताही हो ए अल्लाह माफ़ फरमा। हमारी दुआओं को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सत्ते तुफैल में कबूल फरमा। ए मौला ये जितनी हमारी बच्चियाँ हैं ए अल्लाह उनको अपना रोल मॉडल हज़रत फ़ातिमा हज़रत आयशा हज़रत उम्म सलमा हज़रत उम्म सुलैम एक एक सहाबी और ताबिया को बनाने की तौफीक अता फरमा दे। ए मौलाए करीम मुसलमान होने पर फख्र नसीब फरमा, हुस्न खातिमा नसीब फरमा, हमारी आँखें बंद हो ए मौला तेरा नाम का कलमा हम पढ़ रहे हो, तू हमसे राज़ी हो, तेरा रसूल हमसे राज़ी हो, ऐसी शक्लें और सूरतें जारी फरमा दे। हमारी दुआओं को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में कबूल फरमा। ज़रा हमें